हेलो दोस्तों, ये मैंने ऑर्डर किया था अमेज़ॉन से। 8 इंच का सब वूफर है, पूरा भीगा हुआ आया है। पता नहीं अंदर से खोल के कैसा निकलेगा, तो अभी उसका अनबॉक्सिंग करते हैं। क्योंकि ऐसे उसको खोलना तो पड़ेगा, अगर बॉक्स में भीग गया है तो ज़्यादा नहीं बिगड़ेगा। तो अभी उसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो पूरे बॉक्स की हालत तो बहुत नाजुक हो गई है, लेकिन टूटा नहीं है, पूरा भीग गया है। लेकिन अंदर का बॉक्स अभी सेफ है, तो अभी उसको खोल के आगे देखते हैं अंदर से कैसा निकलता है। तो पैकिंग तो अच्छा किया है। ये उसका ऊपर का प्लास्टिक है, इसके ऊपर इसके अंदर दूसरा प्लास्टिक वाला है, उसके अंदर बॉक्स है। लगता है कोई डैमेज नहीं हुआ होगा। तो अभी उसको पूरा खोल के मैं उसका पूरा अनबॉक्सिंग करूँगा। अंदर से ऐसा बॉक्स निकला है, पूरा पैक है, सब ऊपर है। 8 इंच का 800 वॉट RMS 800 वॉट ऐसा मैक्सिमम पावर है। तो अभी मैं उसको पूरा खोल के बाहर निकाल देता हूँ, तो पता चलेगा अंदर से कैसा है। ये सब बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है। ये सब बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है, जापानीज टेक्नोलॉजी ऐसा लिखा हुआ है उसके ऊपर। तो मैंने ये पूरा आपको बॉक्स दिखा दिया। तो दोस्तों, मैं उसका जो रीडिंग है वो भी आपको बता देता हूँ। इसका मैक्सिमम हैंडलिंग पावर 800 वॉट है। पावर हैंडलिंग RMS 150 वॉट है। उसका सेंसिटिविटी 90 dB है। उसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स 35 हर्ट्ज टू 200 हर्ट्ज है। इम्पीडेंस 4 ohms है। और उसका डायामीटर 8 इंच 200 mm का है। तो ये आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो अभी उसको खोलते हैं अंदर से। तो इस तरह बॉक्स में ये फिट किया हुआ है, टाइट तो फिट किया हुआ है, कोई प्रॉब्लम दिखता नहीं है। तो अभी उसको पूरा खोल के देख लेते हैं। ये मुझे 1700 में मुझे मिला है, अमेज़ॉन से मैंने ख़रीदा है। 1700 में उसका मैंने पे किया है। तो अभी देखते हैं खोल के। तो अभी उसको मैंने पूरा खोल दिया है। एग्जैक्टली फ्रेडो के जैसा ही दिखता है। ऊपर का लुक, गैस्केट सब फ्रेडो के जैसा ही है। उसका कंपनी ज़रा अलग है। तो ये ऊपर से तो उसका लुक ऐसा है। अभी उसको उसका ये नीचे का लुक है। ये जो फ्रेडो में जो उसके टर्मिनल के ऊपर जो काले रंग का ग्लू लगाया हुआ आता है, ये ग्लू उसके टर्मिनल पर नहीं लगाया हुआ। और इसका जो कॉइल है वो फ्रेडो से थोड़ा बड़ा दिखता है। उसका कॉइल थोड़ा बड़ा है फ्रेडो से। और क्वालिटी तो अच्छा दिखता है, फ्रेम भी मजबूत है। और उसकी हाइट फ्रेडो से थोड़ी कम है। फ्रेडो थोड़ा ऊंचा बनाया हुआ था हाइट में, ये थोड़ा नीचे बनाया हुआ है, थोड़ा शॉर्ट है उसका हाइट। और ऐसे ये लिखा हुआ है। ये उसका गैस्केट है जो आप देख सकते हैं। कॉइल थोड़ा बड़ा दिखता है, देख लो इसके अंदर कॉइल थोड़ा बड़ा दिखता है। अभी देखिए कॉइल थोड़ा बड़ा दिखता है। बाकी तो एग्जैक्टली फ्रेडो के जैसा है। सिंगल मैग्नेट है, ये सिंगल मैग्नेट है। और ये इसके ऊपर लिखा हुआ है 12 इंची है। 12 इंच में बनाते हैं, 10 इंच में भी बनाते हैं, ऐसा लिखा हुआ है।
और तो कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन सब ऊपर के ऊपर नहीं है। जो लिखा है मैं आपको दिखा देता हूँ। पता नहीं है 12 इंच क्यों लिखा है यहाँ पर। तो ऐसा है फ्रेडो और उसमें कोई लंबा फ़र्क मुझे तो नहीं दिखता, सेम ही है। फ्रेडो का प्राइस उससे 100-200 रुपया कम है, उसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। पर यहाँ 12 इंच क्यों लिखा है मुझे पता नहीं है, और ऐसा लिखा भी नहीं है कितने ओम से क्या है, ये कुछ लिखा नहीं है। लोग कहते हैं कि भाई उसका वीडियो बनाओ बनाओ बनाओ, तो मैंने बोला चलो ये कंपनी का मेरे पास सब वूफर नहीं था, तो मैंने ये कंपनी का सब वूफर भी अब ख़रीद के आपको मेरे वीडियो कलेक्शन में लगा दिया, यूट्यूब के वीडियो कलेक्शन में। वैसे ये देख सकते हैं आप, जिसमें टर्मिनल फिट किया है उसका सॉकेट भी इतना अच्छा नहीं है, वो नीचे एयर का दिया हुआ है। तो अगर कंपैरिजन करते हैं फ्रेडो के साथ, तो फ्रेडो का क्वालिटी उससे ज़्यादा अच्छा है। अभी आवाज़ का क्वालिटी देखेंगे तब पता चलेगा। तो मैं उसको सब वूफर के इंक्लोजर में फिट करके आपको दिखाऊंगा कैसा है। ऐसे तो सेम है, गैस्केट ऐसा सब कुछ सेम है, कोई लंबा फर्क नहीं है, सेम है। फ्रेडो का देखो और उसका देखो, सभी सेम ही आते हैं। एक ही कंपनी सब बनाती है और अपना नाम लगा के और अपनी डिजाइन के, मुझे अपनी डिजाइन से कंपनी को बनाने का बोलते हैं, तो अपनी डिजाइन से वो बनाते हैं। लेकिन सब एक कंपनी में ही बनता है, मुझे तो ऐसा लगता है। तो अभी मैं उसका थोड़ा साउंड टेस्ट करके आपको दिखा दूंगा कैसा है। मुझे पहले सब वूफर के इंक्लोजर में उसको फिट करना पड़ेगा। तो बहुत मेरे दोस्त बता रहे थे भाई ये कंपनी का लाओ, ये कंपनी का लाओ, तो ये कंपनी का भी चलो ये कंपनी का भी ख़रीद लिया। तो अभी देखते हैं। तो अभी यहाँ मैं उसको इंक्लोजर में फिट करूँगा और उसके बाद उसका साउंड टेस्ट करके मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये उसका ओम्स मैंने चेक कर लिया, एग्जैक्टली 4 ओम्स का ये सब वूफर है। तो अभी उसको इंक्लोजर में फिट करके देखेंगे। तो दोस्तों मैंने ये TPA 3116D 2.1 वाला 100 वाट सब वूफर आउटपुट, 50 वाट पर लेफ्ट एंड राइट चैनल आउटपुट, और उसमें मैंने 3 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाया है। ट्रांसफार्मर ज़्यादा लगाने की ज़रूरत है। अभी मैंने उसमें 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगाया है। उसके बाद मैं ज़्यादा वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगाऊंगा। 12 वोल्ट पर कैसा परफॉर्मेंस देता है देखते हैं। फिर उस पर मैं 19 वोल्ट 6 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाऊंगा। तो अभी ये टेस्ट उसका चालू करते हैं। अभी ये नॉन कॉपीराइट सॉन्ग में ऑन कर रहा हूँ। अभी उसका बेस बंद है। अभी उसका बेस बंद है, मैं भी उसका बेस चालू करता हूँ।
तो दोस्तों, ये मैंने 3 एम्पियर 12 वोल्ट डीसी देकर उसको ऑन करके देख लिया। उसमें भी 12 वोल्ट में भी ये अच्छा परफॉर्मेंस देता है और ये सब ऊपर भी बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। ये सब ऊपर मैंने अभी नया नया MDF से बनाया है। उसका कलर भी मैंने ज़रा अलग किया है। तो ये सब ऊपर कैसा लगा कमेंट में बताना मुझे। सब ऊपर का इंक्लोजर कैसा लगा। ऐसे तो मैं उसका अलग वीडियो बनाने वाला था, लेकिन मैंने सोचा चलो यही सब ऊपर उसमें फिट कर देते हैं। तो उसमें ये सब ऊपर मैंने परमानेंट फिट कर दिया है। अभी उसको उसमें से नहीं निकालेंगे। तो अभी मैं उसमें 19 वोल्ट 6 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगा के चेक करता हूँ कैसा इससे भी अच्छा परफॉर्मेंस आएगा। तो दोस्तों, मैंने दूसरा एडाप्टर लगा दिया है। जो आप देख रहे हैं वो 19 वोल्ट 6.3 एम्पियर का है। बहुत अच्छी कंपनी का एडाप्टर है। तो उसमें हम ऑन एंड ऑन वाला सॉन्ग बजाएंगे और अभी उसका परफॉर्मेंस देखेंगे कैसा आता है। पहले तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस देगा। अब ये सब ऊपर को थोड़ा घुमा दिया है और होल वाला साइड आगे लगा दिया है। तो अभी मैं उसको ऑन करता हूँ। बहुत अच्छा पंच दे रहा है। सब बहुत अच्छा पंच दे रहा है। वाइब्रेशन नहीं, बहुत अच्छा पंच दे रहा है। बेस बंद कर दिया, चालू किया। अभी बेस बंद है उसका। ये बेस उसका बंद है। अभी सब ऊपर चालू नहीं किया। अभी सब ऊपर चालू करता हूँ। तो दोस्तों, बहुत अच्छा सब वूफर है। बहुत अच्छा पंच दे रहा है, वाइब्रेशन नहीं कर रहा। और ये TP 3116 2.1 पर बहुत अच्छा चलता है। पहले
12 वोल्ट के ट्रांसफार्मर, 12 वोल्ट 3 एम्पियर के ट्रांसफार्मर पर भी बहुत अच्छा चल रहा था। और अभी ये 19 वोल्ट 6.3 एम्पियर के ट्रांसफार्मर पर भी बहुत अच्छा चल रहा है। तो ये उसका रिव्यू मैं अभी ख़त्म कर रहा हूँ। और इंक्लोजर भी बहुत अच्छा दिख रहा है। मैंने इंक्लोजर का पहली बार वीडियो बनाया, बहुत अच्छा दिख रहा है इंक्लोजर भी। तो अभी ये रिव्यू यहाँ मैं ख़त्म करता हूँ। कुछ अच्छा लगे तो कमेंट में लिखना। इस सब ऊपर का कलर आपको कैसा पसंद, सब ऊपर के इंक्लोजर का कलर आपको कैसा पसंद आया वो भी कुछ लिखना। तो मैं सब ऊपर के बाबत में यही बताऊंगा कि फ्रेडो और ये दोनों सेम दिखते हैं, उसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है और उसका क्वालिटी फ्रेडो से थोड़ा अच्छा पंच देता है, फ्रेडो से अच्छा पंच देता है। ये मैंने देखा, फ्रेडो का पंच थोड़ा सॉफ्ट है, उसका पंच थोड़ा हार्ड है। खरीदना नहीं खरीदना अपनी पसंद की, मैं नहीं कहता कि खरीदो, लेकिन मैं सिर्फ अपना एडवाइस दे रहा हूँ कि फ्रेडो से थोड़ा अच्छा है और प्राइस में भी थोड़ा ज़्यादा है। तो अभी जो भी कुछ पूछना है तो कमेंट में पूछना। यानी ये स्पीकर में से कोई बेस आ नहीं रहा था क्योंकि ये बहुत छोटे स्पीकर है। तो अभी ये वीडियो मैं यहाँ ख़त्म करता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।